لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي الأمي المكي المدني الهاشمي الأبتهي سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا مولانا أبي القاسم محمد ثم الصلاة على أهل بيته الأطيبين الأنجبين الهداة المهديين لا سيما بقية الله في الأراضين روحي له الفداء أما بعد فقد قال الله الحكيم وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين سلام اسلام اور امام حسین کے موضوع پر گفتگو چل رہی ہے اور کل کی مجلس میں ہم نے آپ کے سامنے اسلام کی خصوصیت کی طرف اشارہ کیا تھا کہ اسلام کی پہلی خصوصیت یہ ہے کہ نہ وہ کسی خطے سے متعلق ہے اور نہ کسی شخص سے متعلق ہے بلکہ وہ صرف اور صرف اس اللہ سے متعلق ہے کہ جس کی بنائی ہوئی یہ دنیا ہے اور سارے بندے اپنے کو فطرتاً اس سے وابستہ سمجھتے ہیں لہذا اسلام محدود سرزمین کے لیے نہیں ہے کسی گھر گھرانے کے لیے نہیں ہے بلکہ آفاقی ہے سب کے لیے یہ اسلام کی پہلی خصوصیت ہے دوسری خصوصیت اسلام کی یہ ہے کہ اسلام میں سب برابر ہیں اسلام میں اونچ نیچ نہیں ہے طبقاتی نظام اسلام میں نہیں ہے جیسا کہ ہندوازم میں آپ محسوس کرتے ہیں کہ ان کے یہاں طبقاتی نظام ہے برہمن ہیں اور کون ہیں اور کون ہیں نیچے تک چلے جائیے تو اسلام میں ایسا آپ کو نہیں ملے گا سب کے سب برابر ہیں اب اس دونوں خصوصیتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے سید الشہداء کے بارے میں جب ہم غور کرتے ہیں تو پہلی خصوصیت یہ ہے کہ اسلام کسی جغرافیہ یا کسی شخص سے وابستہ نہیں ہے جب ہم شخصیت امام حسین کو دیکھتے ہیں تو خود شخصیت امام حسین کسی خطے سے وابستہ نظر نہیں آتی سب کے لیے دوسری خصوصیت اسلام میں آنے کے بعد سب کے سب برابر ہیں مساوی ہیں کوئی اونچ نیچ نہیں ہے جب ہم اصحاب حسینی میں دیکھتے ہیں تو ہم یہی پاتے ہیں ہر صحابی اپنی جگہ برابر کا درجہ رکھتا ہے نہ کوئی گورا ہے نہ کوئی کالا ہے اور نہ ہی کوئی ان کے نزدیک بہت زیادہ کسی خاندانی پس منظر سے عزیز ہے نہیں اگر ایک ہے معیار تو وہی جو اسلام نے دیا تھا
ليس للعربي على العجمي فضل ولا للعجمي على العربي فضل ولا للأسود على الأحمر فضل إلا بالتقوى. سوائے خوف خدا کے کوئی اور معیار عظمت نہیں ہے. کربلا میں ہم یہی دیکھتے ہیں کہ شخصیت امام حسین ہر ایک کو برابر سے دیکھتی ہے. حد ہے کہ جون جیسا غلام کہ بظاہر عرب معاشرے میں جس کی کوئی حیثیت نہیں تھی, علی اکبر کا سر اپنے زانوں پہ نہیں رکھا مگر جون کا سر اپنے زانوں پہ رکھا. یہ دو خصوصیت, اور دونوں خصوصیتیں آپ کو اسلام میں جو پائی جاتی ہیں وہ شخصیت امام حسین میں. تیسری خصوصیت اسلام کی کیا ہے؟ اسلام باعث عزت ہے. توجہ چاہوں گا. اب آج سے مجلس اب آغاز, یہ کل کی باتیں تھیں, آج کی مجلس یہاں سے شروع ہوتی ہے. اسلام باعث عزت اور شرف ہے. کیسے؟ جو لوگ کل تک اسلام سے ناوابستہ تھے, پیغمبر نہیں آئے تھے, ذلت و خواری کی زندگی بسر کر رہے تھے, مولا کائنات نے اسلام سے پہلے کا منظر نہج البلاغہ میں کھینچا ہے. کہتے ہیں تمہاری حالت یہ تھی کہ تمہیں اتنی بھی تمیز نہیں تھی کیا کھایا جائے, کیا پہنا جائے, کیا پیا جائے, کیسے شادی بیاہ کی جائے. تم نجس کھاتے تھے, تم گندلا پانی پیتے تھے, تم ایک دوسرے کی عزت کے روادار نہیں تھے, تم سنگلاخ وادیوں میں زندگی بسر کرتے تھے. یعنی نہ تمہاری رہنے کی جگہ اچھی تھی, نہ تمہارا کھانا اچھا تھا, نہ تمہارا پینا اچھا تھا. کہ جو ایک آدمی زندگی کا تجربہ کرتے کرتے آخر میں اس جگہ اس منزل پر پہنچ جاتا ہے کہ ہمیں کیا کھانا چاہیے, کیا مفید ہے, کیا نقصان دہ ہے, کیا پینا چاہیے, کیا ہمیں نہیں پینا چاہیے, اتنا بھی ان کا شعور بیدار نہیں ہوا. مگر جب اسلام آیا تو اس نے بتا دیا یہ کھاؤ یہ نہ کھاؤ, یہ پیو یہ مت پیو, ایسی جگہ زندگی بسر کرو وہاں زندگی بسر نہ کرو. شرک اور کفر کی نجاست سے انہیں باہر نکال کر کے اسلام کے سائے عاطفت میں انہیں پہنچا دیا اور اس طرح انہیں شریف بنا دیا, انہیں عزت دی. اسلام باعث عزت ہے. قرآن کہتا ہے تعز من تشاء وتذل من تشاء. خدایا تو جس کو چاہے عزت دے, تو جس کو چاہے ذلت دے. ذلت اور عزت حقیقتاً اللہ کے ہاتھ میں ہے, سماج کی کسی بھی فرد کے ہاتھ میں نہیں ہے. یہ غلط خیال ہے لوگوں کا. اگر ان کے یہاں جائیں ماتھا ٹیک دیں تو ہمیں عزت مل جائے گی, اگر ہم ان سے دوستی کر لیں تو ہم عزیز ہو جائیں گے. ہرگز ایسا نہیں ہے. اسلام نے بتایا کہ عزت ہم دینے والے ہیں, ذلیل ہم کرنے والے ہیں. ہم پیسہ دیں گے اور چاہیں گے عزت تمہیں ملے تو پیسہ دے کے عزت دیں گے. ہم چاہیں گے کہ پیسہ تم کو دیں مگر تمہیں ذلیل رکھیں تو یہ پیسہ تمہیں عزیز نہیں کر سکتا. ہم چاہیں تو تمہیں حسب و نسب کی فضیلت دیں اور ہم چاہیں تو حسب و نسب رکھتے ہوئے تمہیں ذلیل کر دیں. یہ اسلام ہے, یہ اصول اسلام ہے. اسلام باعث عزت ہے.
इमाम हुसैन ने क्या कहा था, ज़िल्लत की ज़िंदगी से, यानी अगर ज़िंदगी है मगर इंसान जलील हो के ज़िंदगी बसर करता है तो ऐसी ज़िंदगी पर इमाम हुसैन की मंतिक में खाक हो, ये ज़िंदगी कभी भी अच्छी ज़िंदगी नहीं कही जा सकती। फ़कीरी ज़िल्लत नहीं है, नादारी ज़िल्लत नहीं है। बहुत तवज्जो चाहूँगा, कोई आदमी सोचे कि मेरे पास पैसा नहीं है, मेरे पास दौलत नहीं है, वो तो बहुत बड़े धन दौलत वाले हैं, वो तो बहुत बड़े रईस हैं, इसका मतलब वो इज़्ज़तदार हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। फ़कीरी ज़िल्लत नहीं है और ना ही दौलत इज़्ज़त है। इज़्ज़त सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह की बंदगी में पोशीदा है। फ़कीर अगर बंदा है तो वो अजीज है। दौलतमंद अगर अल्लाह का बंदा नहीं है, दुनिया का बंदा है, तो वो जलील है। क्यों आपने गौर नहीं किया, यजीद के पास किस चीज़ की कमी थी, मगर वो अजीज था। इमाम ने क्या कहा, ज़िल्लत की ज़िंदगी से इज़्ज़त की मौत बेहतर है। गोया इमाम कहना चाहते थे, ए आने वाले वक्त के लोगों, आज हम सबसे बड़ी दुनिया की हुकूमत को ठुकरा रहे हैं जिसको तुम बाइसे इज़्ज़त समझते हो, ये मेरी नज़रों में जलील है, लिहाजा मैं शहादत का इंतखाब कर रहा हूँ। दिखाइए, अभी आपके वतन से भी सीरिया होके आए हैं, बताइए जनाब ज़ैनब का रोज़ा है कि नहीं, वहाँ आज भी उसकी पासबानी हो रही है कि नहीं हो रही है। यजीद का महल कहाँ है, इसी शाम में दिखाइए यजीद का महल कहाँ है। अमा आसार कदीमा का भी हिस्सा नहीं दिखाई देता, पूछना पड़ता है, पूछना पड़ता है कि कहाँ था। आप उस वक्त को ना देखिए, शोर शराबे को ना देखिए। अभी इलेक्शन गुज़रा है, आएगा फिर इलेक्शन, ये मिसाल बड़ी आसान है। इलेक्शन के वक्त कितने शोर होते हैं और कुछ ही दिन के बाद हवा हो जाता है, फिर भी हमारी आँख नहीं खुलती। ये इज़्ज़त नहीं है, ये वक्ती इज़्ज़त है, आर्जी इज़्ज़त है। इस्लाम तुम्हें दायमी इज़्ज़त देना चाहता है, आर्जी इज़्ज़त नहीं देना चाहता। दुनिया आर्जी इज़्ज़त के पीछे रेसिंग कर रही है, भाग रही है, भाग रही है। हम आगे निकल जाएं, वो आगे निकल जाएं, उसके बाद धोबी का कुत्ता न घर का कोई ठिकाना। इस्लाम की एक खसूसियत ये कि वो अपने मानने वालों को इज़्ज़त देता है। कुरान मजीद ने क्या कहा, अंतुमुल आलाउन इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम्हारे दिलों में हकीकतन ईमान आ गया है तो तुम हमेशा सरबलंद रहोगे, तुम्हें कोई जलील नहीं कर सकता। हमने अपनी ज़िंदगी में ये मिसाल देखी। एक ज़माने में इसी दुनिया में दो सुपर पावर्स थे, एक तरफ अमेरिका, एक तरफ रशिया, एक तरफ अमेरिका, एक तरफ रूस। इमाम खुमैनी अकेले, न हाथ में डंडा, न हाथ में लाठी, न क्लाशिनकोफ, न ही धन दौलत, कुछ नहीं। इनसे भी लड़ रहे थे, उनसे भी लड़ रहे थे। आप कहेंगे किस चीज़ से लड़ रहे थे, असलहे से। बहुत तवज्जो चाहूँगा, असलहा तो था ही नहीं इस मर्द फ़कीह के पास। किस चीज़ से लड़ रहे थे, रूहानी ताकत से लड़ रहे थे। उनके पास क्या अल्लाह नहीं था, दुनिया की सब कुछ चीज़ें थीं। इनके पास दुनिया की चीज़ें नहीं थी मगर अल्लाह था। बताइए मैदान में बचा कौन, तवज्जो चाहूँगा, मैदान में बचा कौन। अरे रशिया तो ख़त्म हो गया, उसकी तो कोई हैसियत ही नहीं रही। ये एक बचे मगर इतने जलील हैं, आए दिन मुज़ाकरे की मेज़ पर बैठते हैं, कहते हैं मैंने गलती की थी, मुज़ाकरा छोड़ दिया था, फिर से एक्सेप्ट कर लीजिए। इनके पास तो कुछ भी नहीं है। ईरान तो बार बार कहता है
हम एटमी हथियार नहीं बनाना चाहते। हमारे यहाँ इस्लाम में आदमियों का कत्ल जुर्म है। हम एटम बना के क्या करेंगे? हमारी लॉजिक नहीं कहती कि हम एटम बनाएं, मगर हम जानते हैं कि हमको ताकतवर बन के रहना ज़रूरी है, लिहाजा हम एटम से वो फ़ायदा उठाएंगे कि दुनिया में उठाया जा सकता है, कि जिसका तुम फ़ायदा उठा रहे हो। वो क्या कहते हैं? नहीं, आप बम बनाना चाहते हैं। और ये कौन कह रहा है? जिसके पास 800-900 एटम बम पहले से मौजूद हैं। मौजूद ही नहीं, जो नागासाकी पर इस्तेमाल भी कर चुका है। यही नहीं है कि अच्छा आपने बना लिया, बड़े मोमिन होंगे आप पे एतमाद किया जा सकता है, आइंदा आप नहीं इस्तेमाल करेंगे। आप इस्तेमाल कर चुके हैं, शक तो आप पर होना चाहिए, हम पर क्यों शक करते हैं? तवज्जो। तो इस्लाम इज्जत देता है, बशर्ते कि ईमान हमारे दिलों में। मेरे बुज़ुर्गों, मेरे अजीज़ों, कभी कभी शक होने लगता है अपने को भी कि क़ुरान कहता है अंतुमुल आलम इन कुंतुम मोमिनीन, और उसके बाद हम देखते हैं मुसलमान पस्त है, उसके बाद हम देखते हैं मुसलमान जलील है, हम देखते हैं मुसलमान खार है, हम देखते हैं मुसलमान रुसवा हो रहा है। क्यों रुसवा हो रहा है? इसलिए कि उसने कुरान मजीद के कानून को भुला दिया है। कुरान ने कहा था ईमान शर्त है, जिल्लत नहीं आएगी। तो अब एक ही चीज़ है, अगर जिल्लत है तो ईमान नहीं है, ईमान है तो जलील नहीं है। तीसरी खसूसियत इस्लाम की क्या है? दिल को सुकून देता है, कुव्वत कल्ब का सबब है। आप कहेंगे पैसा दिल को सुकून देता है, शोहरत दिल को सुकून देती है। हम कहेंगे बिल्कुल देती है, हम मना नहीं करते, मगर वक्ती। उस दिन आकिल भाई, वो मजलिस कहाँ है, आकिल भाई हैं कि नहीं? आओ, चुसनी वाली मिसाल दी थी आपने, हाँ, माएँ बच्चों को फुसलाना जब चाहती हैं तो क्या करती हैं? नेपुल मुंह में, और बच्चा उसी में फंस जाता है। शोहरत, धन दौलत, ये भी बाइस सुकून है, मगर ये नेपुल है, ये चुसनी है, थोड़ी देर के लिए, थोड़ी देर के लिए। अभी एक मिनिस्टर साहब का बयान हमने पढ़ा, जो भी मिनिस्टर हैं मौजूदा हुकूमत में, वो किसी जगह ओपनिंग कर रहे थे, अजीब व गरीब बात, या बहक गए या समझ के कहा, मुझे नहीं मालूम, क्योंकि उनकी भी कहानी अच्छी खासी है, बड़े मिनिस्टर हैं, उनके बारे में भी पहले दूसरे उसमें ये हो रहा था, शायद इनको ही वज़ीर आज़म बना दिया जाए। अब यहाँ ज़रूरत नहीं नाम लेने की, अगर समझ गए समझ गए, नहीं तो बाद में पूछ लीजिएगा। तो उन्होंने एक जगह ओपनिंग में भाषण देते हुए कहा कि मेरी समझ से ये बात बहुत ऊँची है कि सिर्फ़ और सिर्फ सत्ता में रहने के लिए हर काम किया जाए, ये मुझे समझ में नहीं आता। देखिए, आप ज़रा देखिए तो सही, अगर चोर खुद कहे कि चोरी मुझे पसंद नहीं आती, अगर डाकू खुद कहे डकैती अच्छी चीज़ नहीं है, तो आप सोचिए कि अब दुनिया सुधर जाएगी। देखिए, ये सच्चाई है। सदाकत बहरहाल कभी कभी अपना सर ऊंचा करती है। अरे, उनके बारे में बहुत सारी चीज़ें, बड़ी कंपनियां उनकी चल रही हैं, बास कंपनियां कागज़ पर, मगर उनका बीमा भी है, लोन भी है, ये है वो है, यहाँ तक के वज़ीर आज़म का ख्वाब भी
मगर यहाँ भाषण देते हुए क्या कहते हैं, ये कोई बात हुई कि सियासत करने और सत्ता में रहने के लिए जो हो सके वो करो। भाई ये तो अच्छी बात, भाई कुछ तो मेयार होना चाहिए, कहीं तो रुकिए। तो इसका मतलब ये है जनाब, मैं फिर आना चाहता हूँ, हुकूमत मिल जाए, शोहरत मिल जाए, पैसा मिल जाए, ये वक्ती सुकून तो आपको देगा, दायमी सुकून आपको ये चीज़ें नहीं दे सकती। इस्लाम आपको दायमी सुकून देना चाहता है। इस्लाम कुरान की तालीम ये है, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, याद रखो कि अल्लाह की जिक्र से दिलों को सुकून मिलता है। इलाही रज़न बिरज़ाक ला माबूद सिवाक या ग़यासल मुस्तग़ीसीन, करबला में एक ही आवाज़ गूंज रही थी, मैं तेरी रज़ा पर राज़ी हूँ सब कुछ लुटाने के बाद, ऐ बेपनाहों की पनाहगाह। लुटाने के बाद भी आदमी मुतमईन रहे, किसी दुनियादार को आपने ना देखा होगा, मगर दीदार के यहाँ ये मौजज़ा आपको मिलेगा, कुछ भी नहीं है मगर मुतमईन है, हिमालय की तरह अपनी जगह साबित है, कोई हिला नहीं सकता। यहीं से पता चलता है कि ईमान की ताकत क्या है, कुव्वत ईमान क्या है। और सुनिए, बहुत तवज्जो चाहूँगा, यहाँ तक आपको लेकर के आया हूँ तो एक एक चीज़ मैं नकल करना चाहता हूँ। याद रखिए कि इस्लाम ने बार बार अपने चाहने वालों से कहा, रिस्क हलाल हासिल करो, मेहनत करके हलाल रोज़ी कमाओ। क्यों कहा? इसलिए कि जब आप पढ़िएगा तो मिलेगा कि हराम रोज़ी का पहला गलत असर ये है कि दीन की बातें जैसे ही हराम रोज़ी बदन में जाती है, कड़वी महसूस होने लगती हैं। दीन की बातें फिर अच्छी नहीं लगती, कड़वाहट पैदा हो जाती है, जैसे किसी को टाइफाइड हो जाए और जायका बिगड़ जाए और खाने का मज़ा ना मिले, वैसे ही एक कतरा भी अगर खून में कहीं से भी हराम पहुंच गया तो अब हुसैन की बातें उसे अच्छी नहीं लगेंगी, अब इस्लाम की बातें उसे अच्छी नहीं लगेंगी। वो मुआशरे को दिखाने के लिए आ तो जाएगा मगर हकीकतन उसके दिल में हुसैन की मोहब्बत है वह नहीं। आपको धोखा दे रहा है, अपने को धोखा दे रहा है, ये समझ लीजिए। कितना ही आदमी कम कमाए, हमारे लिए मजबूरी है, दुनिया के लिए रास्ते खुले हुए हैं, हर तरफ से चौगिरदा, जैसे चाहे कमाए जो चाहे खाए, मगर हम जैसे चाहे कमाए जो चाहे खाएं नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। आप इसके असरात देख सकते हैं, देख लीजिए, इसी वक्त देख लीजिए आप मुआशरा कैसा कहाँ पहुँच रहा है। 20 साल पहले भी मुहर्रम आता था, आज भी मुहर्रम आता है। 20 साल पहले चांद रात होती थी, एक रूहानियत, एक मानवियत की फ़ज़ा और माहौल चारों तरफ, और मुहर्रम की 5वीं तारीख, 6ठी तारीख जो मैं महसूस कर रहा हूँ अपने दिल में, आपकी बात नहीं करता हूँ, कि हमारा दिल इतना सख्त हो गया कि महसूस नहीं होता, रूहानियत नहीं पैदा हो पा रही। ये क्या है? एक असर हराम गजा का है, एक असर, वक्त नहीं है कि मैं गिनाता रहूं आपको सारी चीज़ें, एक असर हराम गजा का है। जैसे ही वो दिल के अंदर दाखिल हुई और खून का कतरा बनी, उस वक्त हुसैन की मोहब्बत की हलावत और चाशनी कम से कम होती चली, वो पनपती नहीं है। इस्लाम की बातें कड़वी होती चली जाती हैं, हक़ की बातें बुरी महसूस होने लगती हैं, दीन समझ में नहीं आता। हुसैन तकरीर करते हैं, सामने मजमा है, कुछ सहाबी भी हैं, करबला की बात, इमाम खामोश होते हैं, कहने वाला जुरात से कहता है और वो भी बेअदबी से, यबन ज़हरा
क्या कह रहे हो, हमें कुछ समझ में नहीं आता। मेरे अजीजों, मेरे बुजुर्गों, मेरे दोस्तों, करबला आज के लिए है, करबला हमेशा के लिए है। ये वाकया तकरार होता रहेगा। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप समझें वो दुश्मन हुसैन बन कर के आए थे लिहाजा उनके दिलों पर मोहर लग गई थी और बातों का असर नहीं हो रहा था। हराम गज़ाओं का असर यही है, दुश्मन ना भी हो तो उसका असर होता है। इमाम ने कहा कद मोलत बुतूनकुम मिनल हराम व शुबहा, मेरे अंदर खोट नहीं है, मैं तो वही हुसैन हूँ, मैं तो वही नवासे रसूल हूँ, ना मेरी ज़बान में लुकनत है, ना मेरे दिल में कोई ऐसी कैफियत पैदा हुई कि हमारी बातों में असर ना हो। असल बात यह है कि तुम्हारा पेट हराम से भर चुका है, इतना हराम खाया है तुमने कि अब नवासे रसूल की बातें भी तुम्हारे अंदर असर नहीं होती। तो इस्लाम की हिफाजत इमाम हुसैन ने की। इमाम हुसैन करबला में मुजस्सम इस्लाम है। अब अकौल शहीद मुतहरी व दीगर बुजुर्गान के कि इमाम हुसैन ने चंद घंटों में इस्लाम की हर तस्वीर अपने अमल से पेश कर दी। अल्लाहु अकबर, बखुदा काबिल गौर जुमला है। यानी जितने पहलू इस्लाम में हैं कि जिसके लिए दर्स और क्लास की ज़रूरत है, इमाम हुसैन ने करबला में अपनी शहादत पेश करके असहाब को ला करके, बच्चों को ला करके, अपने घर की ख़वातीन को ला करके, वो सारे एंगल्स, वो सारे पहलू अपनी एक शहादत से दुनिया के सामने परखने वाली नज़र होना चाहिए, समझने वाली अक्ल होना चाहिए। नूरानी कल्ब होना चाहिए, खुला हुआ जहन होना चाहिए। और ये भी एक अजीब मसला है कि लोग समझते हैं कि खाली मातम कर लेंगे तो सब कुछ हो जाएगा। मेरे अजीज़ों, मेरे बुज़ुर्गों, अपने को धोखा न दीजिए। हमारे इमाम ने हमें धोखा नहीं दिया, हमें मातम तो करना ही करना है। हम मातम नहीं करेंगे तो कौन गैर करेगा? लेकिन हम मातम को सहारा बनाते हैं, ज़रिया बनाते हैं इमाम से नज़दीक होने का, कि हम आपके घर वालों के गम में शरीक हैं। हम इसको ज़रिया बनाते हैं इमाम से क़ुर्बत इख्तियार करने के लिए। मजलिस को हम ज़रिया बनाते हैं इमाम से क़ुर्बत इख्तियार करने के लिए। अब हम इसी को मंजिल समझ लें, इसी को मकसद समझ लें, तो जो बातें बयान होती हैं वो कहाँ जाएंगे? लिहाजा क़ुरान मजीद ने आवाज़ दी, उदखुलू फिस्सिल्म काफ़ा, ए ईमान लाने वालों, इस्लाम में मुकम्मल सब के सब दाखिल हो जाओ। वला तत्तबिउ खुतुवाति शैतान, और शैतान की राहों की पैरवी मत करो। इन्नहु लकुम अदुवुम मुबीन, वो तुम्हारा खुला हुआ दुश्मन है, कभी तुम्हारा दोस्त नहीं था। उधर उमर आज़ से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कह रहे हैं, जो करबला में सिपह सालार जंग बन कर के आया है, क्यों तो कत्ल करना चाहता है? क्या बात है, क्या तू मुझे पहचानता नहीं है? खामोश सुन रहा है। इमाम बोलते जा रहे हैं, तबयीन करते जा रहे हैं,
रोशनगरी करते जा रहे हैं, वजाहत करते जा रहे हैं, अपने बारे में बताते जा रहे हैं, तारीकी से उसको निकालने की कोशिश कर रहे हैं, अंधेरे से बाहर लाने की कोशिश कर रहे हैं, तो मुझे पहचानता नहीं है क्या? मैं रसूल का नवासा नहीं हूँ क्या? मैं सहाबी रसूल नहीं हूँ क्या? अली मुर्तज़ा मेरे बाप नहीं हैं क्या? पैगंबर की बेटी मेरी वालिदा नहीं है क्या? हसन मुश्तबा मेरे भाई नहीं हैं? मगर दुनिया जिसके दिल में आ जाए उसकी आंखों में अंधेरा छा जाता है, कुछ नहीं कहता। आखिरी जवाब सुनेंगे आप जो हमारे लिए सबक है। उसने कहा कि मुझे रह की हुकूमत मिलने वाली है। बातें बहुत हैं, बस मैं आपकी ज़हमत तमाम कर रहा हूँ। इमाम ने कहा तुम अगर रह की लालच में आए हो कि मेरे कत्ल के बाद तुम्हें रह की हुकूमत मिल जाएगी, तो मैं अभी से तुमको बता देता हूँ तुम्हें एक गंदुम भी नसीब नहीं होगा। यह है कि नहीं रिकॉर्ड तारीख में? उसने इमाम का मजाक उड़ाया, हंसा, वो भी कौन सी हंसी? तंज वाली हंसी, तमस्खुर वाली हंसी। इमाम खामोश रहे, इमाम ने अपना काम कर दिया, उसे अंधेरे से निकाल दिया। अब वो ये नहीं कहता, कह नहीं सकता, क़यामत में ये नहीं कह सकता कि हुसैन ने समझते हुए भी मेरी हिदायत में कंजूसी की। इमाम अपना काम कर रहे, तुम अगर ये समझते हो रहे कि हुकूमत मिलेगी मेरे कत्ल के बाद, ये कहा है, नहीं कि कत्ल छोड़ दोगे तो, ये नहीं कहा है, मेरे कत्ल के बाद अगर तुमने मेरे खून नाहक से अपनी शमशीर को आगश्ता किया तो फिर तुझे रह का एक गंदुम नसीब नहीं होगा। उसने कहा गंदुम ना सही, जौ तो मिलेगा। ये तंज था इमाम पर। इमाम समझ गए कि इसके दिल पर मोहर लग चुकी है, ये अंधा हो चुका है। इमाम ने छोड़ दिया। अब ये मुझे याद नहीं है कि इमाम का कौल है या उलमा ने इसको नक़ल किया है कि अगर कोई अपने पैरों से जहन्नम की तरफ जाना चाहता है तो फिर उसका क्या किया जा सकता है। इमाम ने छोड़ दिया। अरबाब अज़ा हुर ये समझ रहा था कि मेरा सिपह सालार उमर साद एक समझदार सिपह सालार है, शायद आखिर में मान जाए और जंग थम जाए, लिहाजा हुर उमर साद के पास आता है, कहता अमीर क्या अब भी जंग होगी? उमर साद कहता है क्या करूं, तुम्हारा अमीर नहीं मानता, यानी उबैदुल्लाह इब्ने जो कूफे में असल था, जिसने भेजा था लश्कर कूफे में, किसने भेजा? इब्ने ज़ियाद ने। इब्ने ज़ियाद वहाँ यजीद की तरफ से गवर्नर था और इब्ने ज़ियाद की तरफ से उमर साद भेजा गया था, और हुर भी अब उमर साद के मातहत था। जब ये समझ गया तो इसका तो दिल अंधा नहीं था, इसने फौरन फैसला किया। चश्म ज़दन में देखिए, तवज्जो चाहूँगा, इस्लाम देखिए किस तरह से इज़्ज़त देता है इंसान को। इमाम हुसैन के साये में आने के बाद अगर हकीकतन मोहब्बत की शमा रोशन हो गई है तो वो कभी अंधेरे की तरफ जा ही नहीं सकता। एक लम्हे में हुर ने फैसला किया और दुश्मन की फौज से बाहर निकल आए। इमाम ने इस्तकबाल किया, हुर इमाम की तरफ आ गए। रबाब अज़ा, इमाम की फ़ौज में बड़ी बड़ी शख्सियतें हैं,
यूँ कहा जाए बहुत से ऐसे लोग हैं जो शिया भी नहीं, मगर जब इमाम को पहचान गए तो इमाम ने गोया अपने अमल से कहा तुम हमारे शिया हो। हुर को गले लगा लिया, जुहैर को अली अकबर भेज करके अपने दरवाज़े पे बुला लिया। मगर हाँ अरबाब अदा, ये तो असहाब की बातें थी, अब ज़रा घर वालों की भी बातें सुन लीजिए। अब्दुल्ला इब्न जाफ़र जनाब ज़ैनब के शौहर नामदार, करबला में शरीक जंग नहीं हो सके, उसकी वजूहात। मगर जब इमाम का फ़ैसला सुना तो जाते जाते अपने दोनों बेटे इमाम के हवाले कर दिए। मेरे सैयद व सरदार, ठीक है मैं आपके साथ नहीं जा रहा हूँ। ज़ाहिरन इमाम मिलता है तारीख में कि इमाम ने कहा था कि तुम मदीने में रह के मुझे बाखबर करो हालात से, तुम्हारी ज़िम्मेदारी ये है। इमाम का हुक्म था, हुक्म होता है, मासूम का हुक्म जो भी हुक्म दिया जाए वाजिबुल इताअत है। कहा मेरे सईद व सरदार, ये मेरे दोनों लाल। बाद लोगों ने लिखा है कि जवान थे उन्होंने मोहम्मद, और मशहूर ये है कि अभी नौजवान थे, 12-13 साल का सिन था, बहुत ज़्यादा कि 14-17 साल का इन दोनों भाइयों का सिन था। ये करबला में आ गए, शबे आशूर आ गए। ज़ैनब की बड़ी ज़िम्मेदारियाँ हैं, मगर ज़ैनब अपनी ज़िम्मेदारी नहीं फरामोश करती। वक्त निकाल करके एक मर्तबा अपने दोनों बेटों को अपने खैमे में ले गई, अपने सामने बिठा दिया। ए उनो मोहम्मद, तुम्हें याद रहे कि किसके पोते हो, किस घराने से हो। ए उनो मोहम्मद, तुम्हारे बाबा अब्दुल्ला यहाँ नहीं, तुम्हें उनकी जगह पूरी करना है। कल ऐसा ना हो कि कासिम तो रन में जाए, अली अकबर मेरा भतीजा मारा जाए और मैं तुमसे शर्मिंदा हूँ। देखो माँ को शर्मिंदा न करने। ज़ैनब के सीने में मोहब्बत का जज्बात, मोहब्बत के जज्बात का सैलाब उमड़ता हुआ न जाने कितनी बातें ओनो मोहम्मद अपनी माँ की नसीहतें सुन रहे हैं। आंखों से अश्क जारी है, दोनों बेटे रो रहे हैं, सर उठाते नहीं। ए मेरे लाल, बच्चे तशना हैं, बच्चे प्यासे हैं, अगर लड़ते लड़ते दरिया की तरफ जाना पानी न पीना, वरना मैं दूध न बख्शूँ। अल्लाह अल्लाह, ज़ैनब ने बेटों को कल के लिए तैयार किया। सुबह आशूर नमुदार हुई, एक एक करके लोग जाने लगे, असहाब शहीद हो गए, अंसार शहीद हो गए, अब घर वालों की बारी आई। मक्तल में मिलता है सबसे पहले अली अकबर को इमाम ने इजाज़त दी, क्यों? इसलिए कि अपना बेटा था। मर्तबा उनो मोहम्मद मामू की खिदमत में सर झुकाए हुए आए, मामू जान अब हमें भी मरने की इजाज़त दी। मैं समझता हूँ दरे खैमा की पुश्त पर ज़ैनब खड़ी होंगी कि मेरा भैया इस वक्त मेरे बेटों को कैसे इजाज़त देता है। आए ज़ैनब चाहती हैं कि ये इम्तिहान भी कामयाबी से दें। अरबाब अज़ा पुश्त दरे खैमा ज़ैनब खड़ी हुई हैं, मगर अजीब व गरीब नाजुक रिश्ता है, इमाम इजाज़त नहीं देते।
एक मर्तबा दरे खैमा से आवाज आई, भैया ये नाचीज हदिया कबूल कर ले, इसे रद्द न कीजिएगा। इमाम मजबूर हुए और मोहम्मद घोड़े पे सवार हुए, एक मर्तबा मक्तल में आए, दोनों भाइयों ने दाएं और बाएं दो तरफ से हमला शुरू किया, एक दूसरे को ललकारता था, भाई खबरदार दुश्मन तुम्हारे पुश्त की तरफ से आ रहा है। एक मर्तबा आउन कहते थे, ए मोहम्मद जरा बाएं से खबरदार, हमला करते जाते हैं, मारते जाते हैं। यहां तक के एक मर्तबा दरिया पे पहुंच गए, एक भाई ने दूसरे भाई से कहा, भैया पानी न पीना, अम्मा ने मना किया। भैया भूले से पानी न पीना, सकीना खेमे में प्यासी है, अली असगर के लिए पानी नहीं है। अल्लाह अल्लाह, लड़ते लड़ते एक मर्तबा तलवार का जख्म खाया, जमीन पर आने लगे, मामू को सदा दी, हुसैन मक्तल की तरफ आए, दोनों बच्चों को सीने से लगाया, मगर खैमे में कैसे ले जाए। अब्दुल्ला को क्या जवाब दे, ज़ैनब मुंतजर है, जनाजा आया, बीबियों ने पुरसा दिया, मगर ज़ैनब जनाजा नहीं छूती। अरे मेरे लाल, मैं अपने भाई की तन्हाई पगिरिया करूं या तेरी लाश पे। बस यालमुल्लज़ीन ज़लमू अय्यमुन क़लबियन क़लबून। परवरदिगारा तुझे वास्ता है मोहम्मद व आले मोहम्मद, हमारी इस मजलिस को कबूल फरमा। परवरदिगारा तुझे वास्ता है मोहम्मद व आले मोहम्मद, हम सब की हाजतों को पूरा कर दे। परवरदिगारा हमारे इस मुल्क में अमन व अमान कायम कर दे। ऐ मेरे मालिक, जहाँ कहीं भी ज़िक्र हुसैन हो रहा है, परवरदिगारा उसकी हिफाजत फरमा। परवरदिगारा मुसलमानों में इत्तेहाद व इत्तेफ़ाक़ और मोहब्बत पैदा कर। परवरदिगारा उलमाए आलम का साया हमारे सरों पर कायम और दायम रख। हमारे इमाम को हमसे मिला दे, हमारे रफ्तार व किरदार से उनको राज़ी व खुशनूद कर। मातब हुसैन।